क्या आप आंखें खोल के छी सकते हो? 99% लोग इसका जवाब गलत देते हैं। जब भी आप छीते हो, आपकी आंखें ऑटोमेटिकली बंद हो जाती हैं। ये कोई चॉइस नहीं है, ये एक रिफ्लेक्स है। ब्रेन आपकी आईज को प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि छींक की स्पीड 150 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है। और हाँ, आंखें बाहर आने वाली बात बिल्कुल झूठ है। ट्राई करके देखना और कमेंट में बताना।